ये है मगरमच्छ के अंडों की रखवाली करने वाली पक्षी। इसका नाम है वाटर थिकनी। ये पक्षी मादा मगरमच्छ द्वारा सूखे रेत में अंडे देने के बाद इन अंडों के आसपास ही मंडराती रहती है। ऐसा इसलिए क्योंकि मगरमच्छ के अंडों की जानी दुश्मन है मॉनिटर लिजार्ड। ये लिजार्ड मगरमच्छों के अंडों को खा जाती है, लेकिन जैसे ही वाटर थिकनी मॉनिटर लिजार्ड को देखती है तो जोरों जोरों से चिल्लाने लगती है, जिसके बाद मादा मगरमच्छ आके मॉनिटर लिजार्ड को भगा के अपने अंडों को बचा लेती है। अब आपको लगेगा कि यह छोटी सी पक्षी मूर्ख है जो इतने खतरनाक जानवर के अंडों को बचाती है। असल में इसके पीछे वाटर थिकनी का भी फायदा है। ये पक्षी मगरमच्छों के अंडों के पास ही अपना घोंसला बनाती है और इसके अंडों को भी सबसे ज्यादा खतरा मॉनिटर लिजार्ड से ही होता है, इसलिए बॉडीगार्ड के तौर पर मगरमच्छ को रखती है, जिससे मगरमच्छ के अंडे भी बच जाते हैं और